मिशन जुकाम ठीक करो। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो सुबह नहीं हो रही, दोपहर हो रही है, 3 बज रहे हैं और मैं प्लांट खरीद रही हूँ फिर से। तो देखो, एक ये वाला पौधा देखा मैंने और एक वो भैया निकाल रहे हैं, तो कंफ्यूजन ये है कि दोनों में से कौन सी। अरे इसमें तो बहुत सारे लगे हुए हैं। ये देखो, ये भी ज़्यादा सुंदर है, ये भी ज़्यादा सुंदर है। दोनों लगाओ, गमले ले लो। और क्या, सारे ले जाऊँ मैं? सारे ले जाओ। हमारे घर में इतनी जगह नहीं है, हमने करेले, नींबू विम्बू सब लगा रखे हैं। चलो सारे ले जाओ। अब कौन सा लूँ इसमें से? यही वाला दे दो, लाल वाला ना। लाल वाला ले लो। नहीं, सफ़ेद वाला दे दो आज। ये लिया हमने, मतलब मैंने। सुंदर लग रहे हैं ना। हाँ, फाइनली मैं घर पहुंच चुकी हूँ और ये हमारा नया फ्लावर प्लांट। आजकल मैं बहुत ज़्यादा प्लांटिंग खरीदने लगी हूँ, लेकिन अच्छी बात है, प्लांट्स होनी चाहिए घर में ना। तो मुझे बहुत पसंद है पेड़ पौधे ना अपने आसपास। पौधा लाइयो, हाँ जल्दी पकड़ो। जूस है, अच्छा है ना। एक फूल मैंने देखा था, वो इतना सुंदर था ना। काटे तो नहीं, छोटे वाले में लगा दिया। अरे एक इससे भी ज्यादा सुंदर था, वो वीडियो में आप देखना, इतना सुंदर था। पहले मैं वो ले रही थी, उसमें एक ही लगा हुआ था बस। फिर मैंने कहा ये खाना क्या बना है? कल भी तो आलू ही बनाया था। आज आलू शिमला मिर्च, कल आलू बैगन, कल आलू मटर भी होता है। हाँ, आज मैंने सोच रखी है कि आज मैं कहीं भी नहीं जाऊंगी, बाहर नहीं निकलूंगी, क्योंकि मेरे को कोल्ड और कफ है। और आज मेरी इसी वजह से जिम की छुट्टी हो जाती, क्योंकि बहुत तेज हवा चल रही है बाहर, ठंड भी हो रही है। और मैं स्कूटी पे जाती हूँ ना, जिम आना जाना मेरा स्कूटी पे ही होता है। तो मुझे हवा लग गई है। हाँ, मुझे हवा लग गई है, हवा लग गई है। मतलब ऐसी हवा नहीं लग गई है, वो ठंडी हवा लग गई है। सोचेंगे कि हवा लग गई है, तो मुझे हवा लग गई है ना, तो इस वजह से तो कोल्ड और कफ हो गया, जुकाम हो गया। और कल रात को फीवर भी चढ़ने वाला था, लेकिन फिर नहीं चढ़ा। तो चलो ठीक है, तो आज मैं पूरे दिन रेस्ट पे हूँ। तो आज हम देखो, मैं आज आपको ये बताऊंगी कि कैसे कैसे आप अपना कोल्ड और जुकाम, कोल्ड कफ एक ही बात हुई ना। हाँ, कैसे आप ये चीज़ ठीक कर सकते हो घर में रह के। रेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज मैं इसको ठीक करूँगी। काढ़े बताऊँगी आपको कि बढ़िया तरीके के काढ़े कैसे होते हैं। चाय बताऊँगी कि कैसे बनानी है आपको अगर आप ऐसे बीमार हो जाते हो तो। हालांकि आपको पता होगा, लेकिन फिर भी बताना मेरा फ़र्ज़ है, तो मैं अपना फ़र्ज़ नहीं छोड़ सकती। खाते हैं। और आज खाने में दो सब्जियाँ हैं। आज है आलू और ये मेरी फेवरेट पालक की दाल। आओ, गुड नाइट। चलो जो ही हम इसमें सोते हैं, इसको काटेगी क्या? सोते हैं हम। तो गुड मॉर्निंग शाम की, और शाम होती देखो कुछ ऐसा फ़ोन आ रहा है, देखो नंबर भी टाइम पास है, बताओ। तो चलो कुछ चाय वाय बनाते हैं, काढ़े वाड़े बनाते हैं। और जुकाम अभी तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है, क्योंकि मैं ब्लॉग ही एडिट करती रहेगी। और अभी मैं बाहर बैठी हुई, ठंड लग रही है हल्की हल्की, तो जैकेट पहनती हूँ और अपना शुरू करते हैं अब अपना प्रोसीजर ना, मिशन जुकाम ठीक करो। तो मैं चाय बनाने जा रही थी और आप मेरा चेहरा देख सकते हो, ये उदास वाला मैंने एक्सप्रेशन दे रखा है। तो ये इस रीज़न से दे रखा है मैंने, क्योंकि मैंने अपना हाल ही में यूट्यूब चैनल चेक कर लिया, उसके अंदर व्यूज़ बिल्कुल नहीं आ रहे थे। तो इस वजह से मैंने ऐसा चेहरा बनाया हुआ है, ऐसा चेहरा बनाया हुआ है। फिर मैंने सोचा अब चलो, एक्सप्रेशन बनाने से ना तो आप मेरे को लाइक करोगे, ना तो सब्सक्राइब करोगे, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। तो मैंने कहा चलो वीडियो बनानी कंटिन्यू करते हैं, छोड़ो। तो मैंने बनाना शुरू करी चाय। लौंग ऐसे ही डालते हैं, तोड़ के डालते हैं। काली मिर्च का पाउडर है? नहीं है काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च तो थी ना? हाँ, पीछे डिब्बा गिर गया। काली मिर्च तोड़ के डालते हैं, ऐसे डालते हैं? कुछ तोड़ने के लिए खाने के लिए लेके आते हैं बिस्किट वगैरह।
है ना, चॉकलेट वाला बिस्किट नहीं है। तो चाय मतलब उर्फ काढ़ा मैंने बना लिया है, मतलब कहने को ही काढ़ा है, थोड़ा सा दूध तो डाल ही दिया मैंने। चलो कोई नहीं, खांसी आ रही है और शाम का समय है और मैं घर पे हूँ, तो मैंने सोचा चलो कुछ एंटरटेन ही हो लिया जाए। ठीक है चलो अब कुछ खाना बना लेते हैं। अरे मतलब अंडा बना देते हैं, अंडा मतलब ऑमलेट। तो वैसे तो अगर आपको खांसी हो तो ऑमलेट खाना नहीं चाहिए। तो वैसे तो मेरे को खांसी हो रही है, तो मैं सोच रही हूँ कि हाफ फ्राई बना देते हैं। तो हल्का सा तेल डाल के हाफ फ्राई बनाते हैं। लेकिन हाफ फ्राई आप खा सकते हो, लेकिन नॉन स्टिक पैन में बनाना और तेल बिल्कुल कम डालना। तो मैंने बिल्कुल कम तेल यूज़ करा है, तो वो नुकसान बिल्कुल भी नहीं करेगा और खांसी भी नहीं आएगी और फ़ायदा ही करेगा, क्योंकि वो गर्म होता है। अब इसमें ना ये कच्चा कच्चा है ना अंदर से, तो इससे मेरे जुकाम में थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा। तो चलो खाना खा के फिर मिलती हूँ आपसे। मैंने शाही पनीर भी बनाया हुआ आज। तो मैं खाना खा रही थी, मम्मी की आवाज़ आई जल्दी आ, और फिर बाकी आप देख ही लो। लोग मेरी बेइज्जती कर रहे थे, मैं मुंह ढक सकता हूँ। तो ये ट्रूथ और डेयर का परिणाम है। तो ये सारे ट्रूथ एंड डेयर खेल रहे थे और रोहित ने डेयर लिया। तो आपको रूल्स पता ही होंगे, जो डेयर में करना बोलते हैं करने के लिए वही करना पड़ता है। तो रोहित को साड़ी पहनने के लिए बोला तो उसको साड़ी पहननी पड़ी। तो ये सब चल रहा था यहाँ पे। पहन के नाचना है बोला था। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बीवी मोटी नहीं, जिसकी बीवी नाटी। मम्मी देखना रोहित, शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अगली बार से सोचेगा कि क्या कराएंगे। नेट नहीं चल जाएगा। रुकना नहीं है, 2 मिनट तक नाचना है। जल्दी थोड़ा तो चेहरा दिखा। ठीक है चल चल। कैमरा ऑन कर बिंदिया। तो इतनी सारी चीज़ें होने के बाद रात का टाइम हो रहा है। तो रात को भी सोने से पहले काढ़ा पीना है और उसके बाद कुछ भी नहीं पीना, सिर्फ काढ़ा पीना है। तो पानी ले लेते हैं पहले फटाफट से। तो ये नॉर्मल पानी मैं इसके अंदर ले रही हूँ और फिर इसके बाद गर्म करके काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। तो जब तक पानी गर्म हो रहा है तब तक सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले अदरक डालते हैं इसके अंदर, फिर ऐड करेंगे काली मिर्च, जो कि मेरे हाथ नहीं आ रही है बिल्कुल भी। और अब कुछ मिल नहीं रहा था तो मैंने बेलन ही ले लिया, इसी से तोड़ने लगी मैं। तो बेलन से मत करना, बेलन ख़राब हो जाता है। तो अब काली मिर्च ऐड करी इसके अंदर मैंने। और फिर सबसे मेन इंग्रेडिएंट जो कि है हनी। हनी से खांसी नहीं होती, तो कभी ट्राई करना। और अब इसमें सिर्फ गर्म पानी ऐड करके इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। फिर इसमें सारे फ्लेवर्स आ जाएंगे और फिर इसको सोने से पहले आपने पीना है। और उसके बाद कुछ भी नहीं पीना, पानी भी नहीं पीना, सिर्फ सोना है। अब ये नेक्स्ट डे है और जो कल मैंने इलाज करी अपने ना, मतलब जो आपने देखा था, अब मेरी आवाज़ में आपको कल से फ़र्क लग रहा होगा। तो कल से काफ़ी बेटर है, मतलब जुकाम भी का पहले से काफ़ी बेटर है और गला भी काफ़ी बेटर है। तो जो मैंने ट्राई करी वो आप ट्राई कर सकते हो। तो अब इस वाले ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करी हूँ। आई होप कि आपको ये वाला नुस्खे और ये वाली रेसिपीज़ जो मैंने बनाई काढ़े वाड़े तो पसंद आए होंगे। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। तो नेक्स्ट ब्लॉग में मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए बाय बाय।